स्वागत है आपका आज के एक और धमाकेदार वीडियो में। आज हमारी टेबल पर एक साथ पूरे 4 तूफानी खिलौने आ चुके हैं। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं हवा से बातें करने वाली स्पीड कार, ट्रैक पर धूम मचाने वाली रेसिंग कार, अपनी रोशनी से होश उड़ाने वाली मैजिक लाइटिंग कार और किसी भी रास्ते को तहस नहस करने वाला भारी भरकम मॉन्स्टर ट्रक। आज सिर्फ अनबॉक्सिंग ही नहीं होगी बल्कि इस टेबल पर इन्हें चलाकर इनका असली पावर टेस्ट और स्पीड टेस्ट भी करेंगे। देखते हैं आज की रेस का असली किंग कौन बनता है। अगर आपको भी गाड़ियों का ये एक्शन पसंद आए तो वीडियो को एक कड़क लाइक मारो और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करके अपनी इस फैमिली का हिस्सा बन जाओ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं अनबॉक्सिंग शुरू।